तो दोस्तों मैं बताऊंगा आज आपको कि ऑफिशियल नोटिस आया है दोस्तों। अभी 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 ऑफिशियल नोटिस आया है दोस्तों, ये बीएसएफ की तरफ से टाइपिंग टेस्ट के बारे में कि टाइपिंग कब कराई जाएगी। मैं आपको दिखा देता हूँ टाइपिंग की डेट कब दी गई है और टाइपिंग किस फॉन्ट में होगी। अभी अभी ऑफिशियल नोटिस आया है बीएसएफ की तरफ से, अभी दिखाता हूँ। ठीक, अभी देखिए साइट खुल रहा है। सबसे इम्पोर्टेंट नोटिस है दोस्तों, देख सकते हैं ये बीएसएफ का इंटरफेस है। ठीक, इनके डायरेक्टर एंड जनरल हैं श्री नितिन अग्रवाल, आईपीएस हैं। ठीक, मैं आपको दिखाता हूँ, मैं नोटिस आपको डाउनलोड करके रखा हूँ, आपको मैं अभी दिखाता हूँ नोटिस। देख सकते हैं ये नोटिस है, देखिए ये नोटिस है। ये देख सकते हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया हेड मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंदर आता है दोस्तों ये बीएसएफ। तो देख सकते हैं क्या लिखा है इसमें नोटिस में। मैं यहाँ पे पेन का आइकन चूज़ कर लेता हूँ। देख सकते हैं ये, देखिए क्या लिखा है। कंडक्ट ऑफ स्किल टेस्ट फॉर सिलेक्शन टू द पोस्ट ऑफ एएसआई स्टेनो एंड हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल इन बीएसएफ डायरेक्ट एंट्री एग्ज़ाम में 2021-22 रिगार्डिंग आया था दोस्तों जो है। ये देख सकते हैं यहाँ पे ये क्या लिखा है। विथ रेफरेंस ऑफ कैंडिडेट आर hereby informed that skill their test transcribe the stenography matters of ASI steno and typing speed test head constable ministerial of candidate who opt to टेक टेस्ट हिंदी विल बी कंडक्ट ऑन कुर्ती देव मंगल फॉन्ट। हिंदी जो टाइपिंग टेस्ट होगी ये मंगल देव में होगी, कुर्ती देव। ठीक, और इम्पोर्टेंट नोटिस है दोस्तों ये कि आपका कटअप जो है कि 40 के अभी जाएगा और इंग्लिश से हिंदी टाइपिंग टेस्ट जो है कि नॉर्मल फॉन्ट में होगी, कोई दिक्कत नहीं है। और सबसे इम्पोर्टेंट बात ये है कि ये देखिए ये एमएस वर्ड में होने वाली है, ये टाइपिंग एमएस वर्ड में होने वाली है। ये टाइपिंग आपको कोई ऐप में नहीं होगी, टाइपिंग एमएस वर्ड के अंदर ही होने वाली है। और एमएस वर्ड में तो समझ लीजिए आपको पैराग्राफ लिख के पैराग्राफ मिलेगा और पैराग्राफ देख देख के टाइपिंग होने वाली है। इसमें लड़के बहुत छटने वाले हैं क्योंकि एक बार पैराग्राफ देखेंगे और फिर एक बार टाइप करेंगे तो दिक्कत होने वाली है आपको। तो ये देख सकते हैं एमएस वर्ड में होने वाली है टाइपिंग, तो ये सबसे बड़ी दिक्कत है इसमें बच्चों को। तो यही है दोस्तों, ये जुलाई में अभी डेट मेंशन नहीं किया गया बट जुलाई में ही अभी आया है, 7 तारीख को आया है दोस्तों ये। तो अभी जल्दी रिजल्ट ही आने वाला है, इसका भी रिजल्ट 1-2 दिन में आने वाला है दोस्तों। तो फिर टाइपिंग की तैयारी में लग जाइए क्योंकि 1 महीने के अंतराल में टाइपिंग होने वाली है। ओके, जिसकी भी ये टाइपिंग टेस्ट लगेगी दोस्तों उसे बहुत दिक्कत होने वाला है क्योंकि ये टाइपिंग जो है कि ऑफलाइन कराया जाएगा और बीएसएफ ही कराएगी। ये वो नहीं कराएगी, क्या कहते हैं आप, टीसीएल नहीं कराएगी, टीसीएस नहीं कराएगी, ये बीएसएफ ही कराएगी क्योंकि ये बीएसएफ लड़के 10% ही लेंगे लड़के, तो बीएसएफ ही करा देगी दोस्तों, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। और इसमें देख सकते हैं बहुत ज़्यादा ही लड़कों की छटनी होगी क्योंकि ये टाइपिंग जो टेस्ट है जो प्रॉब्लम करेगा इसमें ऑफलाइन होगी, ऑनलाइन नहीं होगी। और ये टाइपिंग का जो है सिस्टम जो है कि ऑफलाइन पेपर में ही होगा, तो देख देख के टाइप करना होगा, तो प्रॉब्लम होने वाली है। ठीक है, तो दोस्तों ये आज की रिकॉर्डिंग ये था इम्पोर्टेंट न्यूज़। और अगर कोई भी क्वेरी हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं।